नबी करीम अलैहिस्सलाम तो फरमाते हैं, जब रब करीम ने कहा ना अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, मेराज की रात, अस्सलामु अलैका, ये जो अत्तहियात आप पढ़ते हैं ये मेराज का तोहफा है। जब कहा ना अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ए नबी आप पर सलामती हो, हुजूर फरमाते हैं रब ने मेरे सामने मुझे बिठा कर कहा, सामने, या रसूलल्लाह आपने रब को देखा, फरमाया रही तो रब्बी बिअहसन सूरा, मैंने रब देखा है और बड़ी सोनी सूरत में देखा है, बड़ी सोनी सूरत में सामने बिठा के कहा अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, महबूब आप पर सलाम हुआ मेरे नबी, रहमत हो बरकत हो। तो हुजूर फरमाते रब ने तो मुझे सलाम कहा था, मैंने कहा नहीं, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, या अल्लाह जितने भी मेरी बात मान के नमाज पढ़े उन सब पे भी सलाम भेज, तेरा तो फायदा हो रहा है रब रसूल की मुलाकात में। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, ऐ अल्लाह जितने भी साले लोग हैं उन सब पर सलाम हो, उन सब पर। तो ये तो मिराज में तेरी मेरी बात। अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि 90,000 बातें की अल्लाह ताला ने अपने नबी से मिराज की रात।